उस थे और इसमें ये भी लिखा गया कि उनका दाऊद के साथ भी लिंक था, जिसमें बकूबैक की बात करी गई है जो कि एक बहुत ही सीरियस एक्ट है, जिसमें प्रॉपर्टी लिंक की बात करी गई है, हफ्ता वसूली की बात करी गई है। इन सभी लिंक के तहत पापा सिद्दीकी को मरवाया गया है और बोला गया है कि जो भी दाऊद की हेल्प करेगा या फिर सलमान खान की हेल्प करेगा उसका हिसाब ऐसा ही होगा। तो आखिर ये अनाउंस बिश्नोई क्यों सलमान खान की जान के पीछे पड़ा हुआ है, बात करते हैं। ये जानने के लिए हमें वक्त में कुछ साल पीछे जाना पड़ेगा। आज से करीब 26 साल पहले साल था 1998, 1998। एक फिल्म रिलीज होने वाली थी, हम साथ साथ हैं। आप में से बहुत लोगों ने देखी भी होगी। उस फिल्म की शूटिंग के दौरान जोधपुर में सलमान खान, सैफ अली खान, तब्बू और बाकी अन्य कलाकार एक राइड पर निकलते हैं अपनी जिप्सी में बैठकर, जिसके बाद गन फायरिंग की आवाज आती है।